हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग इस वीडियो में इलाहाबाद हाई कोर्ट जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग से रिलेटेड हम लोग इस पे बात करेंगे। इलाहाबाद हाई कोर्ट जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट रूल्स हैं, किस फंड पर टाइपिंग होगी, क्या एक्यूरेसी आपकी रहनी चाहिए और कितने मार्क्स की टाइपिंग है, ये सारी चीज़ों पर हम लोग बात करेंगे। इसके अलावा इम्पोर्टेंट चीज़ों पर भी हम लोग बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग वीडियो को शुरू करने से पहले हम लोग वैकेंसी के बारे में देख लेते हैं कि जूनियर असिस्टेंट और पेड अप्रेंटिस की वैकेंसी कितना है। तो ये जूनियर असिस्टेंट और पेड अप्रेंटिस की ये जो वैकेंसी है 932 और 122, इन्हीं पर टाइपिंग होनी है और बाकी पर टाइपिंग नहीं होती है। जैसे जूनियर असिस्टेंट की 1639 है, इस पर केवल एक एग्जाम और होगा, स्टेज सेकेंड। और इसके लिए क्या है, स्टेनोग्राफर के लिए अब स्किल टेस्ट होगा और इन दोनों पे जूनियर असिस्टेंट और पेड अप्रेंटिस पे टाइपिंग होनी है। और ये आपका एग्ज़ाम का पैटर्न था, सिलेक्शन प्रोसेस, मतलब पहले ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा और फिर उसके बाद में टाइपिंग टेस्ट है। टाइपिंग टेस्ट है ग्रुप सी वालों के लिए, हिंदी इंग्लिश, और स्टेनोग्राफर वालों के लिए स्टेनोग्राफी टेस्ट होगा। और जो ड्राइवर के लिए है उनका ड्राइवरिंग टेस्ट होगा, फिर लास्ट में सबका एक साथ डीवी होगा। और जो एग्ज़ाम पैटर्न है एग्ज़ाम का, आपका ये स्ट्रक्चर था एग्ज़ाम का। और टाइपिंग का जो स्ट्रक्चर है 25-25 मार्क्स की टाइपिंग है और 10 नंबर आपको क्वालिफाई करना है, 10 मार्क्स 100% लाना है 25 में से 10। और ये तो एग्जाम की डेट थी आपकी, जो ग्रुप डी का 5 को हुआ है। और ग्रुप सी का एग्जाम जिसकी टाइपिंग के बारे में हम लोग बात करेंगे, वो आपका हुआ है 4 तारीख को, 4 जनवरी को। और स्टेनोग्राफर की भी टाइपिंग जो भी है उसका भी रूल सेम है। तो ये वही चीज़ है आपका एग्जाम का स्ट्रक्चर। अब हम लोग बात करते हैं टाइपिंग पे क्या आपका जो है ना रूल रहने वाला है। देखिए, जो आपकी जो टाइपिंग होगी मंगल फॉन्ट पे होगी। इंग्लिश इंग्लिश तो आपकी वही रहेगी एक सेम फॉर्मेट पे, लेकिन हिंदी की जो होगी वो मंगल फॉन्ट पे आपकी होनी है। और टाइपिंग जो स्पीड स्पीड मांगा है वो 30 वर्ड पर मिनट जो है ना आपकी इंग्लिश की स्पीड रहेगी। और हिंदी के लिए 25 वर्ड पर मिनट हिंदी की टाइपिंग होनी चाहिए आपकी। और इसमें जो है ना, जो आपको जैसे 25 नंबर का टाइपिंग इंग्लिश की होगी, 25 हिंदी की होगी, 25-25 की। तो इसमें से आपको 10 नंबर लाना जो है ना कंपलसरी है। आप चाहे जितना उधर स्कोर कर लें, लेकिन 10 नंबर कम से कम टाइपिंग में आपका होना चाहिए आउट ऑफ 25। इतना आपका होना चाहिए। इसमें कुछ और इम्पोर्टेंट चीजें हैं, हम लोग देख लेते हैं। The candidate securing less than 10 marks in any of the typing, either English or Hindi, shall not be considered to eligible for a final selection। तो अगर 10 नंबर से कह रहा है कि 10 नंबर से अगर किसी भी पार्ट में, चाहे इंग्लिश में हो चाहे हिंदी में हो, अगर 10 नंबर से अगर कम लेके आते हो तो आप फेल माने जाओगे। आपका नंबर चाहे जितना हो, कट ऑफ उसी में चाहे 100 में 100 नंबर आपका हो इसमें रिटन एग्जाम में, तो कोई मैटर नहीं करता है। अब हम लोग पैसेज का देख लेते हैं। पैसेज की क्या लेंथ होगी। कैंडिडेट विल रिसीव अ पैसेज अप्रोक्सीमेटली 250 वर्ड्स, मतलब 250 शब्द जो है ना जो आपके होंगे वो हिंदी के होंगे। और अंग्रेजी के जो आपके होंगे वो 300 शब्दों का पैसेज होगा। 10 मिनट में करना रहेगा टाइपिंग पूरा, 10 मिनट में 10 मिनट का टाइमिंग मिलेगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसमें और भी कुछ चीजें, इसका फीचर देख लेते हैं टाइपिंग का क्या होगा। जो स्क्रीनिंग होगी वो आपकी कैसे रहेगी। टाइपिंग पैसेज विल बी डिस्प्लेड एट द टॉप ऑफ द स्क्रीन while the designated typing area will be located below it। देखिए, जैसे स्क्रीन का कहने मतलब है यहाँ पर इतने पे आपका पैसेज रहेगा और इसी के नीचे आपका एक बॉक्स और रहेगा, इसी में आप टाइपिंग करते जाएंगे। यहाँ पर आप टाइपिंग करेंगे जो वो लिखता जाएगा। यहाँ देखेंगे, यहाँ पर ये आपका पैसेज रहेगा और ये उसी में स्क्रीन के नीचे एक बॉक्स रहेगा, उसमें आप टाइप करेंगे। ये चीज हो गया। अब हम लोग दूसरा पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट कह रहा है कि देयर विल बी नो वर्ड हाईलाइट। तो वर्ड का जो हाईलाइट होता है, जब आपका कर्सर जहां जहां ऐसे चलता रहता है तो वर्ड को हाईलाइट करता रहता है कि हाँ ये वर्ड आपको टाइप करना है, तो वर्ड हाईलाइट आपका बंद रहेगा, वर्ड हाईलाइट रहेगा।
नो एरर है, एरर का भी जो हाईलाइट होता है, जैसे कभी कभी आप टाइपिंग करते समय अगर गलत कर देते हो तो एरर को हाईलाइट कर देता है कि ये आपने ये चीज गलत कर दिया है, तो वो रेड हो जाता है, तो वर्ड हाईलाइट नहीं रहेगा। नो ऑटोमेटिक स्क्रॉलिंग, जो आप ऊपर नीचे करते हुए स्क्रीन को, वो भी नहीं आप ऑटोमेटिक नहीं होगा। जैसे टाइप करते करते जब आप जो जितना स्क्रीन पे दिखता है उतना आपने कर लिया तो अपने आप स्क्रॉल हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, आपको माउस का की पकड़ करके आपको स्क्रॉल करना होगा, ऑटोमेटिक स्क्रॉलिंग नहीं है। और दूसरी चीज क्या है, आखिरी चीज ये, द बैक स्पेस की इज फुली इनेबल्ड, बैक स्पेस जो है ना चालू रहेगा। आप अगर क्वेश्चन में अगर स्पेलिंग में कहीं मिस्टेक करते हैं तो आप बैक स्पेस से उसको करेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर कह रहा है अलाउिंग कैंडिडेट टू करेक्ट एनी एरर एट एनी टाइम ड्यूरिंग द टाइपिंग टेस्ट। जब टाइपिंग टेस्ट का ड्यूरेशन चलती रहेगी उस बीच में अगर आप पहले टाइप कर लेते हो तो फिर से पूरा रिवाइज करके करेक्ट कर सकते हैं जहां जहां आपकी एरर है, क्योंकि ये बैक स्पेस चालू रहेगा। तो दोस्तों ये टाइपिंग से रिलेटेड वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव थी। आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसे लगी, आप चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए।